सत श्री अकाल जी। द खालस टीवी देख रहे सारे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। पंजाब दीआं खास खबरां दे खास बुलेटिन दे विच मैं हरशरण कौर। पंजाब दी अज दी सब तो वड्डी खबर यह है कि पंजाब दे सबका डीजीपी सुमेध सिंह सैनी दे पैरां दे विच हुण कानून दीआं बेड़ियां पैणियां पक्कियां ने, क्योंकि वादा माफ गवाह बने सबका पुलिस अधिकारी अज सुमेध सैनी दे खिलाफ बयान कलमबंद करवाउणगे। पंडोरी गोला दे विच जहरीली शराब कारण दो होर मौतां हो गईआं ने। पिंड विच हाले भी सौखियां ही मिल जांदी है नजायज़ शराब। पिंड दे लोकां ने लाए इल्जाम, मां नूं सड़कां उत्ते मरन लई मजबूर करन वाले अफसर पुत नूं सुखदेव सिंह ढींसा ने पार्टी विचों कढ दित्ता है। हेमकुंड साहिब दी यात्रा 4 सितंबर तो शुरू होएगी। 3 महीनों की देरी नाल शुरू होने वाली यात्रा दे विच 72 घंटिया दरमियान कोविड की नैगेटिव रिपोर्ट होना लाजमी कर दिता गया। जहरीली शराब मसले ते कैप्टन ने पंजाब दे विच एक सख्त नियम लागू कर दिता है। पटना साहब के सबका जथेदार इकबाल सिंह नूं पंथ विचों छेकण की मंग हो रही है। गुरु नानक साहब का नकली इतिहास बना के कार सेवा के बाबिया वालों एक जगह से पंजाब दे विच गुरु घर की उसारी की जा रही है। तो पिंड के लोगों ने ਕਿਹੜਾ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਲੌਕਡਾਊਨ ਰਹੇਗਾ। ਡੀਸੀ ਸਖਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੇ ਲਈ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਘੇਰਨ ਦੀ ਹੁਣ ਫੇਰ ਕਿਉਂ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਦੇ ਲਈ ਸੁਨੇਹਾ ਭੇਜਿਆ ਕਿ ਆਸਕ ਕੈਪਟਨ ਦੇ 16ਵੇਂ ਐਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਅਤੇ ਸੁਝਾਅ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹੇਗਾ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਭੇਜ ਦਿਓ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਅਪਡੇਟ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। 19 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਮੌਤਾਂ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਕੁੱਲ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 920 ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਕੁੱਲ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਧੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ। 1693 ਕੇਸ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਆਏ ਨੇ। 17,667 ਨਵੇਂ ਕੇਸ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 1693 ਕੇਸ ਨਵੇਂ ਆਏ ਨੇ। ਗਿਣਤੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁੱਲ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 36,083 ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਠੀਕ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 941 ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਠੀਕ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਕੁੱਲ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ 22,703। ਐਕਟਿਵ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 12,460 ਹੈ। ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 12,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਗਿਣਤੀ। ਮੌਤਾਂ 1,000 ਦੇ ਨੇੜੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ। ਆਕਸੀਜਨ ਸਪੋਰਟ 'ਤੇ 362 ਮਰੀਜ਼ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ 36 ਮਰੀਜ਼ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਖਾਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਬਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੂੜਾ ਗੁੱਜਰ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਥਿਤ ਪਲਾਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 80 ਸਾਲਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਤਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਸੀ ਮਾਤਾ ਦੀ, ਔਰ ਅਫਸਰ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀ ਇਹ ਮਾਂ ਸੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਪੁੱਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਦੀ ਨਵੀਂ ਬਣਾਈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਡਰ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਹੁਣ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਦਸਲੂਕੀ ਕਰਨ 'ਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਣ ਨਾ ਰੱਖਣ ਦੀ ਪੈਚ। ਅਤੇ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਨੇ ਮ੍ਰਿਤਕ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਾ ਰੱਖਣ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਢੀਂਡਸਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀ ਬਣਨਾ, ਪਰ ਇਸ ਆਦਮੀ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਜੋ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਅਜਿਹੀ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਕਰ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਮੁਕਤਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇਗਾ। ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਖਬਰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਹੁਣ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੌਨਸੂਨ ਦੇ ਇੱਕ ਦਿਨਾਂ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨਾਂ ਸੈਸ਼ਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ, ਇਸ ਨੂੰ ਵਧਾਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤਾਂ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣੋਂ ਪਿੱਛੇ ਕਿੱਥੇ ਹਟਣਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਘਟੀਆ ਸਿਆਸਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨਾਂ ਅਸੈਂਬਲੀ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਦਿਨਾਂ ਸਦਨ ਹੀ ਸੱਦ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮੌਨਸੂਨ ਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਸਿਰਫ ਸਿਆਸਤ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹੇਮਕੁੰਟ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇਸ ਸਾਲ 4 ਸਤੰਬਰ 2020 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਦੀ ਆਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਯਾਤਰਾ ਦੇ, ਪਰ 4 ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਦੇਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗੀ, ਪਰ ਕੁਛ ਨਿਯਮ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸੰਗਤ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਹੇਮਕੁੰਟ ਸਾਹਿਬ ਦੇ
दर्शनों लिए जाएगा उसके कोविड 19 का नैगेटिव सर्टिफिकेट होना लाजमी है जिहड़ा कि 72 घंटों तो वध पुराना नहीं होना चाहिए। हेमकुंड प्रबंधकी ट्रस्ट के उपप्रधान NS बिंद्रा ने कहा कि गुरुद्वारा साहब के किवाड़ 4 सितंबर सवेरे 10 बजे संगत के लिए खोल दिए जाएंगे पर सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखा जाएगा। गुरु की नगरी अमृतसर तो करांगे जिथे सचखंड श्री दरबार साहब विखे श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का पहला प्रकाश दिहाड़ा बहुत ही शानो शौकत दे नाल मनाया गया। सचखंड श्री दरबार साहब विखे पहला नालों वड्डी गिणती दे विच संगत दिखी अते खास गल सी कि दरबार साहब के सारे पनोरमा नूं खूबसूरत फुल्लां दे नाल सजाया गया सी। जानकारी मिली है कि 45 किस्मां दे फुल ने जिहड़े ओह सचखंड श्री दरबार साहब विखे सजाए गए सी ते इह फुल कलकत्ता बंगलौर पुणे केरला ते होर थावां तों मंगवाए गए सी ते संगत ने अपनी श्रद्धा दे नाल इह फुल्लां दी सेवा कीती है अते फुल्लां दी सजावट करन दे लई वी खास तौर ते कारीगरां नूं बुलाया जांदा है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दुनिया दे पहले ग्रंथ ने जिन्हां नूं गुरु होण दा दर्जा हासिल है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अंदर 6 गुरु साहिबान 11 भट्टां 15 भगतां ते 4 गुरसिखां दी बाणी दर्ज है अते 5वें पातशाह श्री गुरु अर्जन देव साहिब ने संपूर्ण कीता सी संपादन कीता सी पिछले गुरु साहिबानां दी बाणी नूं एकत्र करके 1599 दे विच गुरु ग्रंथ साहिब जी दी संपादना दा कारज आरंभ होया सी। भाई गुरदास जी नूं लिखाई करन दा माण हासिल होया। संत दास जी हरिया जी सुखा जी मनसा राम जी ने भाई गुरदास जी दे सहायक लिखारी वजो सेवावां निभाईआं सी ते आखिर 1604 ईस्वी नूं इस कारज की संपूर्णता हो गई सी। हालांकि 10वें गुरु साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी ने जो 9वें पातशाह की बाणी श्री गुरु ग्रंथ साहिब दे विच जां कह लईए कि आदि ग्रंथ साहिब दे विच दर्ज की उदों ही मुकम्मल संपूर्णता जिहड़ी ओह समझी जाती है ते जदों गुरु अर्जन देव साहिब ने बाणी का संपादन करके संपूर्णता की उदों फिर 1604 दे विच पहला प्रकाश आदि ग्रंथ का वह सचखंड श्री दरबार साहब विखे किया गया अते बाबा बुढ़ा जी नूं पहले ग्रंथ ही थापिया गया सी। हुक्मनामा पहला जिहड़ा ओह सी संतां के कारज आप खलोया हर कम करावण आया राम। श्री अकाल तख्त साहब जी के कार्यकारी जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने इस दिहाड़े की समुची लोकाई नूं वधाई दी। नाल ही उन्होंने सिख कौम के नाम संदेश जारी करदिआं कहा कि यह जिहड़ा दिहाड़ा है सिर्फ पहला प्रकाश दिहाड़ा नहीं सगों ग्रंथी सिंघां दा स्थापना दिवस भी है। उन्होंने कहा कि इस दिन जदों सचखंड श्री दरबार साहब विखे श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का पहला प्रकाश किया गया सी तां बाबा बुढ़ा जी नूं पहले ग्रंथ ही थापिया गया सी। यानी कि दो कारज होए सी, एक तां प्रकाश होया सी पहला ते दूसरा ग्रंथी ने जिहड़े उन्हां दे अहुदे की नींह रखी गई जां उन्हां दी वड्डी सेवा की नींह रखी गई इस करके दो दिहाड़े दोवां दीआं उन्हां ने वधाईआं दित्तीआं। पंजाब दीआं खबरां दे विच अगली अहम खबर भी गुरु की नगरी अमृतसर तो है जिथे DC ने जानकारी दी है सुखचैन सिंह गिल ने कि ऐतवार नूं अमृतसर दे विच मुकम्मल लॉकडाउन रहेगा। जे कोई नियमां नूं तोड़ेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होएगी ते लोड़ जां सख्त लोड़ पैण ते ही लोग घरों बाहर निकलण। DC ने यह भी जानकारी दी कि लोगों के काफ़ी कन्फ्यूजन सीगी इस नवे ऐलानां नूं लैके पर हुण सारे भुलेखे दूर कर दिते गए ने। DC ने दोबारा तो फिर स्पष्ट किया लोगों नूं कि हुण तो सरकार के हुक्मां की पूरी पालना की जाएगी। दुकाना 8 बजे बंद हो जाया करनगियां। शराब के ठेके भी 8:30 बजे तक बंद हो जाएंगे। रात 9 बजे तो लैके सवेरे 5 बजे तक मुकम्मल करफ्यू रहेगा। किसी नूं भी बहुत जरूरी काम तो बिना बाहर निकलण की आग्या नहीं होगी। अगली खबर पंजाब दे विच बहुत चर्चित 29 साल पुराने बलवंत सिंह मुल्तानी अगवा ते कतल मामले दे नाल जुड़ी हुई है। इस मामले दे विच 29 साल बाद पंजाब दे एक साबका ते विवादित DGP सुमेध सैनी पूरी तरह नाल कानूनी कड़िक्के दे विच हुण फसदे नज़र आ रहे ने क्योंकि उन्हां दे ही जिहड़े दो साथी इंस्पैक्टर ने ओह हुण वादा माफ़ी गवाह बन गए ने ते ए गवाह ने जिहड़े ओह 20 अगस्त नूं सुमेध सैनी दे खिलाफ बयान कलमबंद करवाउणगे। गंभीर दोषां दा सामना कर रहे ने साबका DGP सुमेध सैनी ते हुण साबका DGP दे पैरां दे विच कानून दीआं बेड़ियां पैण दा राह है जिहड़ा ओह पद्धरा हो गया जापदा है। हुण किते वी लगदा शायद नहीं भज सकदे सुमेध सैनी क्योंकि सारे खुलासे उन्हां ने कर दित्ते ने। ओह पुलिस इंस्पैक्टर जिहड़े सुमेध सैनी दे नाल सीगे उस वक्त जिन्हां ने सारा कुछ
कुछ आप किया जा कह लिए कि सुमेध सैनी ने उस वक्त इन्हां पुलिस वालों तो यह सारे गलत काम ने जिहड़े वो करवाए सी इन्हां दी अखां दे सामने सारा कुछ वापरिया सीगा ते हुण ये जिहड़े दो साबका इंस्पैक्टर जगीर सिंह ते कुलदीप सिंह संधु ये हुण मोहाली दे जुडिशियल मैजिस्ट्रेट अमित बख्शी की अदालत दे विच धारा 164 दे तहत बयान कलमबंद करवाउणगे 20 अगस्त नूं। होर जानकारी दे दिंदे हां कि इंस्पैक्टर जगीर सिंह ने अदालत दे विच ये बयान दिता है कि उस वेले दे SSP जो कि बाद विच पंजाब पुलिस दे मुखी रहे सुमेध सिंह सैनी ने उन्हां नूं खुद दस्या सी कि बलवंत सिंह मुल्तानी की मौत हो चुकी है। उन्होंने इल्जाम लाया जगीर सिंह ने कि सैनी ने उन्हां दी मौजूदगी दे विच एक होर इंस्पैक्टर नूं मुल्तानी नूं टॉर्चर करन दे लई भी कहा सी। बयान दिता गया है कि वह उस वेले यानी कि दसंबर 1991 दे विच चंडीगढ़ के सैक्टर 22 की पुलिस चौंकी के इंचार्ज सन ते मुल्तानी सैक्टर 17 के थाने विच बंद सी। यह चौंकी भी इस थाने के अधीन आउंदी सी। जदों जगीर सिंह नूं थाने सद्या गया तां सुमेध सैनी कई होर पुलिस अफसरां नाल कथित तौर पर थाने विच ही मौजूद सी ते उह सारे मुल्तानी तो पुछगिछ कर रहे सी। जगीर सिंह दे बयान मुताबिक इल्जाम लग रहा है कि उस तों बाद सैनी ने मुल्तानी नूं टॉर्चर करन दे लई कहा जिस विच उह कथित तौर पर गंभीर हालत विच जख्मी हो गया ते थल्ले डिग पिया सी। जगीर सिंह ने अगे दस्या कि 2-3 दिन बाद सुमेध सिंह सैनी ने मैनूं थाने बुलाया ते दस्या कि मुल्तानी दी मौत हो गई। फिर उस दी ड्यूटी यानी कि जगीर सिंह दी ड्यूटी मुल्तानी दी फाइल पूरी करन ते लाई गई तां फिर जगीर सिंह ने कादियां जिला बटाला दे विच पैंदा है उत्थे जाके मुल्तानी दे पुलिस हिरासत विचों भज जाण दी रिपोर्ट दर्ज करवाई। यानी कि हुण तक जिहड़ा कह रहे सी कि बलवंत सिंह मुल्तानी अगवा ते उस तों बाद लापता केस उह लापता कीता गया सी सिर्फ फाइलां दे विच जदके बलवंत सिंह मुल्तानी जगीर सिंह ते इंस्पैक्टर जिहड़े कुलदीप सिंह संधु उन्हां दीआं अखां दे सामने मार दिता गया सी ते सुमेध सैनी अपने ते लगे इस सारे इल्जामां नूं खारिज करदा रिहा अदालतां दी सुनवाई दे विच वी रद्द करदा रिहा। अगली खबर जहरीली शराब दे मसले दे नाल ही जुड़ी हुई है। पंजाब दे विच इन्हां मौतां दा कहर हाले भी थमिया नहीं है। पिछले महीने दे अखीर तों मौतां दा सिलसिला शुरू होया सी। 6-7 दिन तां लगातार मौतां हुंदियां रहियां ते हुण वी तरन तारण तों खबर आई है कि पंडोरी गोला पिंड दे विच दो होर जणियां दी पिछले 24 घंटिआं दे दौरान कथित तौर ते जहरीली शराब पीण दे नाल मौत हो गई है। इन्हां मौतां तों बाद पुलिस प्रशासन ते सरकार दी कारगुजारी सवालां दे घेरे दे विच है। पिछले दिनी उदों ताज़े तिखे तिखे बयान बहुत दित्ते सी कैप्टन साहब ने कि मैं हुण बख्शांगा नहीं, मैं हुण ठाण लई है, मैं इन्हां सारिआं नूं सलाखां दे पिछे दे के हटांगा। पर इह जिहड़ियां नवीआं दो मौतां होईआं ने ते इह कहा जा रिहा कि जहरीली शराब दे नाल ही होईआं ने ते इसे पिंड विच पहलां वी मौतां हो चुकीआं ने। पिंड वाले वी कह रहे ने कि हाले वी पिंड विच नजायज़ शराब सौखिआं ही मिल जांदी है, जदके पुलिस कहिंदी है कि इह मौतां जहरीली शराब पीण दे नाल नहीं होईआं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की उड़ीक है जिहड़ी उह करनी होवेगी, पर जे मौतां शराब दे नाल होईआं ने तां इक करारी ते शर्मसार करन वाली चपेड़ है इन्हां सारिआं दे मूँह ते, पुलिस प्रशासन ते सरकारां दे मूँह ते। हाले किन्ने कु दिन होए ने, 15 दिन भी नहीं होए इस पूरे मसले नूं उठे होईआं ते दुबारा तो इह जिहड़ा मसला मुड़ तों अखां दे सामने आ रिहा है ते कारगुजारी है जिहड़ी कारवाई है उह कित्थे है, कौण कर रिहा है, किन्नी हुई है, कुछ पता नहीं। पर पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जहरीली शराब ते रोक लाउण दे लई एक वड्डा कदम है जिहड़ा ओह जरूर चुकिया। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जहरीली शराब बनाउण वाले अते ट्रांसपोर्टरां दे विचाले गठजोड़ नूं तोड़न दे लई हुण एथनॉल, स्पिरिट अते होर प्रोडक्ट जो नकली शराब बनाउण दे विच इस्तेमाल हुंदे ने उहनां दी नजायज़ वरतों नूं रोकण दे लई इस नूं GPS दे नाल जोड़ना लाजमी कर दित्ता है। हुण GPS ते टैंपर प्रूफ सील तो बिना ट्रांसपोर्ट वाहन नहीं चलणगे इह जरूरी कर दिता गया। मुख्यमंत्री दे आदेशां दे उत्ते आबकारी कमिश्नर रजत अग्रवाल ने नवें दिशा निर्देश जारी कर दिते ने कि 5 सितंबर 2020 तों पंजाब दे विच किसी भी वाहन नूं बिना सील अते GPS दे अजिहे उत्पाद लिजाण दी आग्या नहीं होएगी। यानी कि जिहड़े वाहनां दे विच एथनॉल, स्पिरिट अते होर प्रोडक्ट जिहड़े कि नकली शराब बनाउण दे विच वरते जांदे ने उहनां वाहनां दे विच GPS होना जरूरी कर दिता गया। 28 अगस्त नूं पंजाब दे विच मानसून सैशन एक दिन का सदन का ऐलान कर दिता है।
पर एक दिन सैशन के उत्ते हुण सियासत भी शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी नूं भी यह सैशन एक दिन तो वध दिनां दा चाहीदा है। उन्होंने कहा कि एक दिन के सैशन दे विच की होएगा, सिर्फ 5 घंटिआं दा सैशन होएगा, एक दिन का भी नहीं पूरा, सिर्फ 5 घंटिआं दा, क्योंकि सवेर ते शाम दो गेड़ां दे विच इह सैशन पूरा होएगा। भगवंत मान कहिंदे ने कि इन्हां कांग्रसियां ते अकालियां नूं लोकां अते लोकतंत्र दे हित उदों ही क्यों याद आउंदे ने जदों इह सत्ता तो बाहर हुंदे ने। भगवंत मान चाहुंदे ने कि इह मानसून सैशन वधाया जाणा चाहीदा है। 5 घंटिआं दे विच तुसीं की कर लओगे, 5 घंटिआं दे विच तुसीं लोकां दे किहड़े किहड़े मुद्दे सुलझा सकदे हो मानसून दे सैशन दे विच, ओह वी एक दिन दे सैशन दे विच, ओह वी 5 घंटिआं दे सैशन दे विच। भगवंत मान ने चेतावनी दित्ती है कि जेकर शाही सरकार सदन दे विच लोक मुद्दिआं ते विचार चर्चा दा समां नहीं वधाउंदी तां असीं मुख्यमंत्री नूं उहनां दे फार्म हाउस चों कढ़न दे लई घेरांगे, यानी कि फार्म हाउस है जिहड़ा फिर तो घेरन दा ऐलान कर दित्ता गया। केंद्र सरकार ने गन्ने दे ढुकवें ते लाभकारी मुल यानी कि FRP दे विच 10 रुपए दा वाधा करन दा ऐलान कर दित्ता है ते हुण गन्ने दी कीमत 285 रुपए प्रति क्विंटल हो गई है। ये कीमतां अक्तूबर 2020 तों लागू कीतियां जाणगियां। 5 अगस्त नूं अयोध्या दे विच राम मंदिर दा नींह पत्थर जिस वक्त रख्या गया सी उस वक्त तख्त हरिमंदर जी सचखंड श्री पटना साहिब दे साबका जथेदार इकबाल सिंह ने एक विवादित बयान दित्ता सी, सिख कौम नूं लव कुश दे वंशज दस्या सी। उसे मसले दा विरोध करदिआं हुण अखंड कीर्तनी जथे ने साबका जथेदार खिलाफ तुरंत कार्रवाई करके पंथ विचों छेकण दी मंग कीती है। उन्होंने चेतावनी दित्ती है कि जे अजिहा ना होया तां पंथ वल्लों सख्त फैसला लिया जाएगा। जथे दे मुखी भाई बख्शीश सिंह ने बयान दिता है कि साबका जथेदार ज्ञानी इकबाल सिंह खिलाफ पहला भी समय सिर कार्रवाई नहीं की गई, जिस तो बाद पंथ नूं नमोशी चलनी पई ते हुण जदों उन्होंने 5 अगस्त का बयान दिता होया ते इस मसले दे उत्ते भी कोई सख्त कार्रवाई है जिहड़ी उह इकबाल सिंह दे खिलाफ नहीं की गई। अगली खबर अमृतसर दे पिंड कसेल तो है जिथे पिंड कसेल दी सिख संगत ने श्री अकाल तख्त साहिब दे कार्यकारी जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह नूं एक चिट्ठी भेजी है। उस चिट्ठी दे विच उन्होंने मंग की है कि साढ़े पिंड दे विच गुरु नानक साहिब दे इतिहास नाल धक्के नाल जोड़ के बनाए जा रहे गुरद्वारे की उसारी नूं रोकिया जाए, यानी कि पिंड दे विच कुछ शरारती लोगों के वलों जा फिर पैसे खाण की बिरती दे लोगों के वलों गुरु नानक साहिब का झूठा इतिहास इस पिंड दे नाल जोड़ के गुरद्वारा साहिब की उसारी करन की कोशिश की जा रही है। पिंड की संगत ने इस संबंधी जथेदार साहिब नूं दखल देने की अपील की है। उन्होंने कहा कि पिंड कसेल के नेड़े कुछ कार सेवा वाले बाबिया वालों गुरु नानक साहिब के नाते एक गुरद्वारा बनाया जा रहा है। इसकी उसारी के लिए 16 जुलाई में टक लाया गया सी। एक बोर्ड भी पिंड ढंड तो सराय अमानत खां जाती सड़क उत्ते ला दिता गया है। बोर्ड से लिखा गया कि गुरु नानक साहिब इतने आए थे तो उन्होंने संगत के नाल भजन बंदगी की सी। 5 ऐतवार जिहड़ा भी इतने इशनान करेगा उसकी मनोकामना पूरी होएगी। तो पिंड की संगत ने दोष लाया कि सिख इतिहास में अजिहा किधरे भी दर्ज नहीं है कि गुरु नानक साहिब पिंड कसेल आए थे तो उन्होंने इतने भजन बंदगी की। उन्होंने कहा कि समा रहिंदिआं इस गुरद्वारा साहिब की इमारत की उसारी के उत्ते रोक लाई जाए श्री अकाल तख्त साहब के जथेदार वालों। हुण देखना होएगा अकाल तख्त साहब के जथेदार इस गंभीर मसले को किन्नी क गंभीरता दे नाल लैणगे। पंजाबी गायिका अते सियासत दे विच पैर धरन वाली मानसा दी कलाकार अनमोल गगन मान दीआं मुश्किलां वध सकदीआं ने, क्योंकि 13 जुलाई 2020 नूं जदों अनमोल गगन मान ने सियासत दे विच पैर धरिया सी आम आदमी पार्टी दे विच शामिल होई सी तां ज्वाइनिंग समय वड्डा इकट्ठ होया सी उस ते हुण हाई कोर्ट सख्त है। हाई कोर्ट ने चंडीगढ़ पुलिस नूं अनमोल गगन मान अते होरना दे खिलाफ जिन्हां ने वड्डा इकट्ठ कीता सी कार्रवाई करन दे हुक्म दे दित्ते ने। एडवोकेट परमप्रीत बाजवा ने हाई कोर्ट दे विच PIL पाई सी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। शिकायत दे विच लिखिया सी कि 13 जुलाई नूं 8 नामवर अते बाकी अणपछाते लोकां दे खिलाफ एडवोकेट परमप्रीत बाजवा दे वल्लों हाई कोर्ट दे विच PIL पाई गई सी। परमप्रीत बाजवा ने 13 जुलाई नूं 8 नामवर अते बाकी अणपछाते लोकां दे खिलाफ DGP ते SSP चंडीगढ़ नूं भी शिकायत कीती सी। चंडीगढ़ पुलिस ने कोई कार्रवाई ना की तो फिर ये हाई कोर्ट पहुँच गए तो इल्ज़ाम लगे ने कि कोरोना वायरस दियां जिहड़ियां हदायतां ने वो जारी कीतियां गईयां ने उन्होंने बावजूद उन्होंने उलंघना करते हुए आम आदमी पार्टी के काफ़ी सीनियर लीडर जिन्हां दे विच भगवंत मान हरपाल चीमा ते होर भी लोग शामिल सी अनमोल गगन मान नूं शामिल कराउण दे लई चंडीगढ़ दे विच कट्ठे होए सी ते इन्हां ने नियमां की उलंघना की सी मनाही दे बावजूद इकट्ठ किया। इस करके हुण अदालत भी इन्हां ते सख्त हो गई है।
मानसा तो खबर है जिथे पिछले एक महीने लगातार मीह नहीं पिया, मानसा दे विच सोके वर्गे हालात सी, पर हुण एकदम इन्ना मीह पिया कि 300 एकड़ फसल है जिहड़ी किसानां दी ओह बर्बाद हो गई है। मानसा दे पिंड पेरों दे रजबाहे दे विच 30 फुट डूंघा पाड़ पै गया, जिस दे कारण किसानां दी 300 एकड़ दे करीब नरमे ते जीरी दी फसल है जिहड़ी ओह बर्बाद हो गई है। किसानां ने बणा वाले थर्मल नूं इस नुकसान दा कारण दस्सिया। पाड़ पूरन दी किसानां ने कोशिश भी कीती पर नाकाम साबित होई। नहरी विभाग दे अधिकारी रात बीतण तों बाद दूसरे दिन किसानां दा हाल चाल जानण दे लई पहुंचे, पर काम कोई नहीं किया। किसानों ने नहरी विभाग से बना वाली थर्मल नू जिम्मेवार दसते हुए सरकार तो मुआवजे की मांग की है। तो नहरी विभाग है जिहड़ा उसते इल्जाम है कि कदे भी पाड़ टुटन दे उत्ते नहरी विभाग समय सिर काम नहीं करता। हुण पंजाब ते हरियाणा के पक्ष के मुद्दे SYL की गल करांगे। सतलुज यमुना लिंक नहर जिसनों लैके दोवें सूबों के सियासतदान खूब सियासत करते रहते हैं। कल भी आपां गल कीती सी कि SYL नहर का पूरा मसला है कि यह नहर किन्नी वड्डी है, किन्नी लंबी है, तो कौन इस ते की कर रहा है, तो हुण इस मसले दे विच ताज़ा की चल रहा है। मीटिंग हुई है पंजाब ते हरियाणा दे मुख्यमंत्रियों की, दोवां दी मीटिंग दे विच अंदरली गल है जिहड़ी वो हाले तक बाहर नहीं आई, पर सियासी लीडरां दीआं बयानबाजियां जरूर शुरू हो गई ने। सुखबीर बादल ने की कहा यह भी दसांगे। पहलां दस दईए सुखपाल सिंह खहरा भुलथ तो MLA, वो कहिंदे ने कि हुण पूरी तरह नाल स्पष्ट हो गया है कि सुप्रीम कोर्ट SYL नहर नूं तुरंत मुकम्मल किए जाने का हुक्म देगा, तो मेरी सारिया सियासी पार्टियां नूं अपील है कि अजिहे पंजाब विरोधी फैसले का जवाब करनाटक वांगू देईए, जिन्हें कि सितंबर 2016 दे विच तमिलनाडु नूं कावेरी नदी का 6000 क्यूसक पानी देने दे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म नूं विधानसभा दे विच रद्द कर दिता सी। सुखपाल सिंह खहरा कहते हैं कि जे सुप्रीम कोर्ट ने हरियाणा के हक में फैसला सुना भी दिता, नहर नूं पूरी करन दा हुक्म दे भी दिता, तो तुसीं विधानसभा दे विच सुप्रीम कोर्ट के हुक्म नूं रद्द कर सकते हो। दसन की लोड़ नहीं है कि पंजाब पहला ही जमीन हेठले पानी के मामले में रैड जोन दे विच है, जो कि दरियाई पानी की घाट कारण 14 लाख ट्यूबवैलों राही निरंतर जमीनी पानी का इस्तेमाल कर रहा है। साड़ी खेतीबाड़ी अर्थव्यवस्था 1 लाख करोड़ रुपए के भारी कर्जे की मार हेठ है। किसान वड्डी गिनती विच इसे करके खुदकुशियां कर रहे हैं, तो असी पानी के होर नुकसान नूं सहन योग नहीं रह गए, इस करके सारे सियासी लीडर कट्ठे हो जाण। तो इस मसले के उत्ते अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कैप्टन अमरिंदर सिंह नूं पंजाब दे रायपेरियन हक्कां दे खिलाफ समझौता करन विरुद्ध चेतावनी दित्ती है। सुखबीर बादल ने पंजाब दे दरियाई पानियां दी वंड परवान ना कीते जा सकण दी मंग नूं लैके मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह नूं चेतावनी दित्ती है। कहा कि बादल दी अगवाई वाली सरकार दे वल्लों इस नहर वास्ते एक्वायर की गई जमीन इस दे असल मालक किसानां नूं वापस देने तो बाद यह मसला हमेशा लई बंद हो गया सी, पर कांग्रेस दीआं सरकारां ने इस मसले नूं मुड़ तों खड़ा कीता है। सुखबीर बादल ने कैप्टन ते इल्जाम लाया है कि पंजाब दे रायपेरियन सिद्धांतां नूं लैके कैप्टन अमरिंदर सिंह कोई भी सिद्धांतिक स्टैंड नहीं लै रहे, तो इस करके असीं चेतावनी दे रहे हां कि असीं इस दे खिलाफ वड्डा संघर्ष शुरू करांगे जे पंजाब पानी 1 इंच भी इधर उधर होया। कोरोना वायरस की महामारी के चलदे एक खबर होर मिल रही है कि केंद्र सरकार हुण IRCTC यानी कि इंडियन रेलवे केटरिंग एंड टूरिज्म कारपोरेशन लिमिटेड दे विच ऑफर फॉर सेल जरिए हिस्सा वेच रही है। इस दे लई निवेश विभाग ने बोलियां की मंग भी कर ली है। विभाग ने मर्चेंट बैंकर्स की नियुक्ति दे लई बोलियां की मंग की है। प्री मीटिंग 3 सितंबर नूं होवेगी। मौजूदा समय सरकार की IRCTC दे विच 80% तो ज़्यादा हिस्सेदारी है। इस दे जरिए लोग घर बैठे ट्रेना बुक करते हैं। इस तो इलावा IRCTC प्राइवेट ट्रेना भी चलाती है, पर केंद्र सरकार हुण इस दे विचों हिस्सा कढ़न जा रही है। सोने चांदी दीआं कीमतां दे विच वी वड्डी गिरावट आई है। हमेशा सुनीदा है कि सोने की कीमत वध गई, पर हुण अजिहा हो रहा है कि सोने की कीमत पिछले दिनों तो लगातार घट गई है। सोना चांदी 3000 तो वध सस्ते होए ने। 1 किलोग्राम चांदी की कीमत 3000 रुपए तो वध टुटी है, तो सोने की कीमत 600 रुपए प्रति 10 ग्राम तो भी सस्ती हो गई है। पंजाब दीआं खास खबरों के खास बुलेटिन दे विच तुहाडे सब तो इजाजत चाहते हैं। प्राइम टाइम दे विच मिलांगे। तुसी सारे अपना ध्यान रखियो। धन्यवाद।